अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप यकीनन खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज आपके लिए लाया था नई प्रोडक्ट एक्सीफाइल सिरप। एक्सीफाइल सिरप है ये। एक्सीफाइल सिरप 125 इसके आगे लिखा हुआ है। अब mg है ये इसकी। अच्छा जी, इसका फार्मूला है एक्सोफैक्सिलिन पेरोजिन। अच्छा ये सिरप, अच्छा ये वेट्स कफ सिरप है, यानी खांसी का सिरप है। कफ सिरप खांसी होती है जैसे नॉर्मल खांसी के लिए बेहतरीन शरबत है। अच्छा इसमें रिलीफ भी है, इसमें बाकायदा लिखा हुआ मच रिलीफ, यानी आराम, जिसे नींद हल्की सी बुल्की सी आ सकती है, यानी रिलीफ है, इजीली बंदा सो जाए आराम से। ऐसे 60 ml की शीशी है, ये छोटी सी है और 2-3 टाइम पियेंगे इंशाल्लाह आपको शफा हो जाएगी अगर बड़े के लिए, और 2 दिन में इंशाल्लाह से शफा हो जाएगी। 60 ml की शीशी है। अच्छा जी, अच्छी कंपनी का सीरा, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, एन फार्मा के नाम से। अच्छा जी, इसको मैं आपको बताता चलो कितनी उम्र के बच्चे पी सकते हैं, कितनी उम्र के बच्चे नहीं पी सकते। अच्छा जी, ये पैदाइशी बच्चे पी सकते हैं, ड्रॉपर से यानी ड्रॉप वगैरह से पी सकते हैं। ऐसी कतरे से 3-4-5 कतरे पैदाइशी, उनको इंशाल्लाह फ़ायदा करेगा। और 1.5 साल के लिए 1 चाय का चम्मच 2 टाइम, और बड़े के लिए 2 चाय का चम्मच 3 टाइम। और इंशाल्लाह बड़े 2 टाइम भी दे सकते हैं बड़ों को। ये शरबत छोटा है तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, तो बच्चों के हिसाब से छोटा बनाया है। इसमें एक कफ सिरप भी आता है, इंशाल्लाह आपको उसकी वीडियो आने वाले टाइम में मिल जाएगी। वो बड़ी शीशी होती है इसकी, वो कफ सिरप है, उसकी जो है ना ब्राउन पट्टी होती है। इंशाल्लाह आने वाले टाइम में आपको वीडियो मिल जाएगी। जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, ताकि आपको वीडियो जल्दी जल्दी आते रहे। और इसकी कोई इतनी प्राइस महंगी नहीं है, 93 रुपीज़ का आपको इजीली मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी जल्दी आते जाए। मुझे इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।